समाचार चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसे सबको पता है कि अभी सर्दी का मौसम आ रहा है, तो सर्दी खांसी के लिए आज कुछ हम घरेलू नुस्खे दिखाएंगे। ठंड के मौसम में बैक्टीरिया और वायरस तेजी से फैलते हैं। इनके कारण सर्दी जुकाम जैसी हेल्थ प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है, लेकिन कुछ घरेलू नुस्खे ऐसे हैं जिससे हमें सर्दी खांसी से तुरंत आराम पा सकते हैं। आइए जानते हैं 10 ऐसे आसान उपाय। तुलसी। 1 कप गर्म पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें। इसे ठंडा करके दिन में 2-3 बार पिए। मेथी दाना। मेथी दानों को पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिए, आपको जल्दी राहत मिलेगी। 1 काली मिर्च। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटे। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी और खांसी दूर होगी। अदरक। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप पानी में उबाल कर पिए। यह इन्फेक्शन और वायरस से बचाता है। हल्दी। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिए, इससे बैक्टीरिया और वायरस से राहत मिलती है। गुड़। 1 टुकड़ा गुड़ और अदरक को पीस ले, इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर ले। इसे दिन में 2 या 3 बार खाएं, आपको बहुत ही जल्द राहत मिलेगी। अंगूर। आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पिए, इससे आपको सर्दी और खांसी से राहत मिलेगी। शहद, अदरक, नींबू पानी। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गुनगुने नींबू पानी में मिलाकर पिए, आपको सर्दी खांसी से राहत मिलेगी। किशमिश और अदरक। आधा मुट्ठी किशमिश को 1 चम्मच अदरक पाउडर में उबाल कर पिए, आपको बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। नींबू पानी और किशमिश। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल ले, इसमें आधा चम्मच नींबू पानी मिलाकर दिन में 2 बार पिए। ऐसा करने से आपको बहुत ही जल्द सर्दी और खांसी से छुटकारा मिलेगा। आशा करती हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। अगर आप ये हमारे द्वारा बताए गए उपाय को अपनाते हैं तो आपको फायदा क्या हुआ, आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना। थैंक यू।